बल्ली के माँ कपड़े धुरी थी और बच्चा मशीन में घुस गया। बल्ली ने हेडफोन लगाया थे, उसको पता नहीं चला। बच्चा अंदर घूम रहा था। फिर बल्ली के बच्चे को शक्ति मिल गई, जिससे वह मछली बन गया। बच्चा बाहर निकला। मछली की पूंछ उसको लग गई थी और वो अच्छल कूद रहा था और उसकी माँ बहुत परेशान थी। फिर उसकी माँ ने देखा कि बच्चा भागता हुआ जा रहा है। माँ ने उसको रोकने की कोशिश की और वो भाग गया कि वो वॉशरूम में जाकर वो टॉयलेट में छिप गया।